गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग ऑफिस।
I think we have to start now, right? Yes, sir. So let me share my screen. Is it visible? Yes, sir. So this is our guest dashboard. And from here we can add the product. And we have some card details. So we have already done that. So let me check the functionality. So 41111. And then now click on the pay button. It redirects you on that Visa card. So I'm going to click on the pay button. So request payment method is not applied. So this is the error which we have. So let me check. So we have to check the payment data console. And inside the payment data, we have payment method nonce, which is just empty string. So let me check what is the problem. So we have payment data. So when I click on it, client token, and is we have the payment no method nonce? I think no. Okay, so this is the payment data. So which is equals to nonce and the get amount. Okay, so let me just change this to something else. I'm going to change it to payment datas and just do this. And yes, let me refresh it. Okay, so I'm going to log in. And this is our guest dashboard. And now, when you click on it, good evening, sir. Good evening, bye. When I click on this,
we have this visa and we have the instance as well. So when I click on the P button, then what happens? Yes, we have this header, Braintree payment, and we have this preview message where we have the transaction ID, we have the status, we have the type, we have the currency code, and each and everything related to that. So it is good, but now we have to show this to the user. Just notify the user that you have done your payment successfully. So, okay. So after this, we are going to move this user to order page. And before doing order page, we have to take this add your shipping details page, where we have to take any shipping details and save inside the database. So what I can do, let me think about from the UI perspective. So before doing this, I'm going to move this user to the shipping details page. And when he clicks on the next button from here, or when he click any of the item as a shipping detail, then only we are going to move this user again on this page. So what I can do, मैं क्या चाहता हूं कि जब यहाँ पे पेमेंट करने का ऑप्शन है, उसके पहले ये पे बटन डिसेबल रहे। बिफोर डूइंग दैट, वी हैव टू एड द शिपिंग डिटेल्स एड्रेस फ्रॉम हियर और जस्ट मार्क एनी वन ऑफ देम, देन ओनली वी कैन जस्ट यूज दिस नेक्स्ट बटन। सो या दिस इज आर दी फंक्शनैलिटी विच वी हैव टू इम्प्लीमेंट, एंड देन आफ्टर वी आर गोइंग टू मूव द यूजर ऑन द ऑर्डर डिटेल्स पेज। सो या डू वन थिंग, गिव मी अ सेकेंड। यस, सो आई एम गोइंग टू मेक वन फंक्शनैलिटी हियर। हियर वी हैव अ पे बटन, पे बटन। तो व्हाट वी कैन डू, वी हैव टू चेक और वी कैन जस्ट ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि हम क्या करते हैं कि जो ये शिपिंग डिटेल्स है, इसका जो करंट एड्रेस है, यहाँ पे हम मैप कर देते हैं, जिससे क्या होगा, इसके पहले वाले पेज पे इनमें से जो भी सेलेक्टेड होगा, तो जो भी सेलेक्टेड होगा वो डिटेल्स हम यहाँ शो कर देंगे। तो आई कैन डू वन थिंग, आफ्टर दिस पे बटन, एंड सो चेक आउट, एड योर शिपिंग डिटेल्स दिस बटन। सो बिफोर डूइंग दिस, तो आई एम गोइंग टू मेक वन टाइपोग्राफी। शिपिंग करंट शिपिंग
details and variance of VH4 change it to H5. Yeah. And here, whatever dissipating details is selected from here, we have to show it. So I am going to save these details inside the रिड्यूसर. तो हम क्या करते हैं, हम रिड्यूसर में ये सेव करेंगे डेटा, शिपिंग डिटेल्स वाला डेटा कि कौन सा करंट शिपिंग डिटेल्स है, और वही डिटेल हम वहां शो कर रहे होंगे. तो आई एम गोइंग इनसाइड माय शिपिंग डिटेल्स पेज एंड देयर इज अ लिस्ट ऑफ डेटा व्हिच इज शिपिंग लिस्ट डॉट मैप एंड वी हैव मैप्ड द ऑल द आइटम्स. So, what I can do, I can make a reducer or action regarding that, so we can make it easy. So, I'm going to make another reducer, another action, export const current shipping details. Current shipping detail is equals to this string, because it is not an API, so we are not going to handle with started, success and failure, because when we deal with the APIs, then only we have to define our action something like this, started, success and fail, because this data is already present inside our application. So we are not going to make any asynchronous call or any promise or any API call. So only selected data should be rendered on this page. यहाँ पे वही डिटेल शो करेगा कि जो सिलेक्टेड होगा. तो what I can do, I have made this action and then we have to move inside the actions file. And I'm going to import this action current shipping detail inside the shipping actions. And now what I can do, I can simply make a simple reducer here. So let me find from here. ओके, डिस्पैच ही तो करना है, तो सिंपल डिस्पैच कर देते हैं. शिपिंग कॉन्स्टेंट्स डिफाइंड है, शिपिंग एक्शंस में आते हैं और यहाँ एक अपना फंक्शन डिफाइन करते हैं. एक्सपोर्ट कॉन्स्ट export const current shipping address. तो ये एक एरो फंक्शन है, ये नॉर्मल जावास्क्रिप्ट फंक्शन है, तो आई एम नॉट गोइंग टू मेक इट एनीथिंग हैपन. सो हियर आई एम गोइंग टू डिस्पैच object with the type, and type is what this and payload should be as an argument receive karenge current shipping एड्रेस, और यही हम एज अ पेलोड प्लेस देंगे. सो
we have to use this dispatch. So what I can do, and now everything is okay. It is done. So we have the actions, we have the constants, and now we have to define our reducer. So going inside my reducers file and shipping reducer, I'm going to make another reducer here, export const user shipping current shipping address, and now your state should be empty. And you can receive an action as a second argument. And now you can handle with this switch case. So action dot type अगर मिल रहा है और इसके अंदर अगर केस ये बन रहा है कौन सा ये वाला current shipping detail, अगर ये केस मैच करता है, अगर ये केस मैच करता है तो हमें रिटर्न कर लेना है. और रिटर्न क्या करना है, रिटर्न करना है रिटर्न व्हाट एन ऑब्जेक्ट विथ करंट शिपिंग डिटेल should be action dot payload. And yes, it is done. तो ये तो वो केस है कि अगर तुम्हारा केस मैच करता है तो ये होगा, अदरवाइज बाई डिफॉल्ट आपको क्या भेजना है, रिटर्न कर देना है स्टेट को. And that's it. तो हमारा रिड्यूसर भी रेडी है. हमने बोला कि भैया अगर वो एक्शन मैच करेगा तो जो भी पेलोड में आएगा उसको कर देना. And now inside the store file, what we can do, यही रिड्यूसर है ना, नहीं ये नहीं है, करंट शिपिंग एड्रेस है. तो हम क्या करते हैं, स्टोर वाली फाइल में आते हैं. और हम यहाँ पे हमने रिड्यूसर निकाल लिया अपना करंट शिपिंग एड्रेस. तो हम इसको क्या करेंगे, कंबाइन कर देंगे इक्वल्स टू दिस एंड दैट्स इट. योर रिड्यूसर इज रेडी. Only what you have to do when you I have to log in again. One, two, three, four, five, six. Login. Yes, dashboard. तो हमने ये बेसिकली बनाया क्या है कि जब हम इस पेज पे होंगे और मान लो कि हमें कोई पेमेंट करना है, हमने क्वांटिटी सेलेक्ट कर लिया, एड टू कार्ट पेज पे जाए तो यहाँ तो वो दिख रहा है. तो बिफोर डूइंग दिस पे स्टफ, जो भी करंट डिटेल्स तुम्हारे यहाँ पे ऐड होगा, यहाँ होगा, इनमें से जो भी सेलेक्टेड होगा, उस सेलेक्टेड के लिए हम वो डेटा वहां पे शो कर रहे होंगे जो भी सेलेक्टेड हो. तो व्हाट आई कैन डू, ठीक है, तो अब हमने यहां तक तो हैंडल कर लिया है.
इनमें से जो भी सिलेक्टेड होगा वो तुम्हें यहाँ इस पेज पे यहाँ पे दिख रहा होगा करंट सिटिंग डिटेल्स के नीचे। तो व्हेन आई क्लिक ऑन दिस आइकन तो हमारा एक एक्शन डिस्पैच होना चाहिए जो हमने एक्शन बना रखा है अभी, और वो हमारा एक्शन कौन सा है? दिस एक्शन करंट शिपिंग एड्रेस। सो लेट मी गो इनसाइड माय पेजेस फोल्डर एंड शिपिंग डिटेल्स पेज। सो वी हैव अ चेक बॉक्स। सो अब इस चेक बॉक्स पे हम क्या कर सकते हैं? एक ऑन क्लिक इवेंट हैंडलर फायर करेंगे और जितनी बार चेक बॉक्स है उन सबके लिए हम ऑन क्लिक तो फायर करेंगे नहीं, हम उस आइटम के लिए फायर करेंगे। मतलब यहाँ ये जो चेक बॉक्स रेंडर हो रहा है, तो अगर आइटम आपके पास शिपिंग लिस्ट में दो आइटम एरेज ऑफ ऑब्जेक्ट्स हैं तो हमने दो डिटेल्स यहाँ दिखाया है। तो मैं क्या करता हूँ कि चेकबॉक्स का डिफॉल्ट स्टेट कैसे दिखाना होता है एक बार मुझे चेक कर लेना होगा। चेकबॉक्स MUI चेकबॉक्स डिफॉल्ट चेक वन सेवन जीरो फोर नाइन सेवन नाइन सेवन ठीक है। तो अगर मैं जैसे अभी यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगा दूँ चेक्ड, तो ये क्या होगा कि यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा लेट मी डू यस। देखो ये बाय डिफॉल्ट दोनों चेक है। तो मैं क्या करता हूँ कि जिस पे हम मैं ऑन क्लिक करूंगा तो उसको मैं चेक करूंगा, आई मीन जिस पे ऑन क्लिक इवेंट जिस पे मैं क्लिक करूं वो स्टेट जाके सेव हो जाए तुम्हारे रिड्यूसर के अंदर, आई मीन उस वो रिड्यूसर के अंदर वो चीज वो जाके चेक हो जाए। तो आई कैन डू वन थिंग, मैं क्या कर सकता हूँ थोड़ा सा मुझे सोचना पड़ेगा, 2 मिनट का टाइम है। क्योंकि जब मैं इस पेज पे आऊं तो वो बाय डिफॉल्ट चेक दो जिसपे हमने पहले चेक कर रखा है। अब देखो ये एक अच्छी फंक्शनैलिटी है, पहले टास्क समझना कि प्रॉब्लम क्या है। कि अभी तो मैंने यहाँ पे एक चेक नाम का प्रॉपर्टी लगा दिया, अब मैं अभी ये हटा देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ पेज। देखो ऐसी समझ में आता है कि तुम्हें रिएक्ट में स्टेट कैसे हैंडल करना होता है। अभी देखो जब मैं चेक करूंगा तो ठीक है ये चेक हो गया, बट मैं पेज रिफ्रेश करूंगा तो ये गायब हो जाएगा। बट मैं क्या चाहता हूँ कि अगर मैंने एक बार इसको सेलेक्ट किया हुआ है तो जब तक मैं चेंज ना करूं तब तक वो स्टेट तुम्हारा चेक्ड रहे। इज इट मेक सेंस? है ना? तो इसके लिए व्हाट वी कैन डू, थोड़ा सा लॉजिकली सोचना पड़ेगा हमें कि हम इसके स्टेट को कैसे मैनेज करें, क्योंकि तो यही जो चेक्ड होगा वही हम वहां पे भी शिपिंग डिटेल्स में दिखा रहे होंगे। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हमें ये रिडक्स में सेव कराना पड़ेगा इसके चेक्ड स्टेट को भी। तो चेक्ड स्टेट को हम रिडक्स में कैसे सेव कराएंगे और करा तो देंगे बट इट मे बी कॉम्प्लेक्स। तो इससे अच्छा हम क्या करते हैं, ठीक है तो हम ये ना करके तुम लोग ट्राई कर सकते हो, इस फंक्शनैलिटी पे काम कर सकते हो, और जो भी काम करेगा वो मुझे मेरे से कोई भी हेल्प चाहिए होगा वो मेरे से ले सकता है, आई विल हेल्प देम। क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, 1-1.5 घंटे का कोड है जिसमें क्या करना होगा कि हमें हमें इसकी स्टेट को
मैं थोड़ा सा हिंट देता हूँ, मैं अभी दूसरे तरीके से यहाँ पे हैंडल कर रहा हूँ, बट मैं तुम्हें थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ कि कैसे काम करना है। तो ये जो लिस्ट आ रहा है ना, ये एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स है। अब जब आप इस पे चेक पे क्लिक करोगे तो आपको एक एक्शन को डिस्पैच करना है, एक एक्शन डिस्पैच करना है, और वो एक्शन तुम्हारे इस डिटेल्स के साथ साथ तुम्हारे इसकी स्पीड को भी जाके रिड्यूसर में सेव करेगा। तो लेट मी चेक, अगर ये काम कर गया तो मैं यहीं करके दिखा देता हूँ तुम्हें, नहीं तो थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा इसमें। तो मैं सिटिंग एक्शन पे आता हूँ और करंट सिटिंग डिटेल्स एड्रेस है, पेलोड में मैं एक ऑब्जेक्ट भेजूंगा और उस ऑब्जेक्ट में दोनों चीजें भेजूंगा, डिटेल्स और आइटम का चेक द स्टेट। तो लेट मी डू फ्रॉम दी शिपिंग डिटेल्स पेज, सो आई एम गोइंग टू मेक वन स्टेट हियर, देखना कैसे मैं हैंडल करता हूँ इसको। कॉन्स्ट करंट डिटेल्स और सेट करंट डिटेल्स इज इक्वल्स टू यूज स्टेट एंड दिस इज एन ऑब्जेक्ट विच हैव टू प्रॉपर्टीज। फर्स्ट इज वॉट? फर्स्ट इज योर चेक्ड स्टेट, और इनिशियली मैं इसको फॉल्स रखता हूं, इनिशियली मैं इसको फॉल्स रखता हूं, और हाँ, बट ये मैपिंग के टाइम पे कैसे पता करोगे? ठीक है, उस टाइम देख लेंगे। चेक फॉल्स और डिटेल्स शिपिंग शिपिंग में मैं अभी एम्प्टी ऑब्जेक्ट भेजता हूँ इसके अंदर भी। शिपिंग में मैं इनिशियली नल भेज देता हूँ, या एम्प्टी ऑब्जेक्ट भी भेज देगा? हाँ भेज सकते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सेट करंट डिटेल्स में ये सब छोड़ दो, और अब मैं यहाँ पे ऑन क्लिक फायर करूंगा, चेकबॉक्स। बट हाँ चलो, मैं इस चेकबॉक्स पे एक ऑन क्लिक इवेंट हैंडलर लगा रहा हूँ और ये करेगा हैंडल चेक, और मैं इस फंक्शन को उठाता हूँ, इसकी डेफिनेशन यहाँ लिखता हूँ, कॉन्स्ट हैंडल चेक्ड इज इक्वल्स टू, बट वी हैव टू जस्ट कॉपी दिस एक्शन करंट शिपिंग एड्रेस। तो मैं आता हूँ इसके अंदर, ऐड टू कार्ट, नहीं ऐड टू कार्ट नहीं है ना, कौन सी पेज शिपिंग डिटेल्स है। तो यहाँ से पहले मैं एक्शन को निकाल लेता हूँ, आई मीन इंपोर्ट कर लेते हैं, तो और इस करंट शिपिंग एड्रेस पे वो तो मैं यहाँ से फायर कर दूंगा, हैंडल चेक दिस डिस्पैच करंट शिपिंग डिटेल्स, और बिकॉज हमें उसका आइटम चाहिए तो हमें कॉल बैक बनाना पड़ेगा। तो कॉल बैक कैसे बनाए? ऑन क्लिक हैंडल चेक, और मैं इसके अंदर आइटम भेज दूंगा, मतलब जिस पे हम क्लिक करेंगे उसकी पूरी आइटम की डिटेल्स यहाँ चली जाएगी। तो अब मैं यहाँ पे आइटम रिसीव करता हूँ, और ये आइटम इसमें चली जाएगी। ओके, आइटम तो भेज दिया, लेट मी डू वन थिंग, आई हैव टू जस्ट कंसोल इट आउट टू चेक कि हम भेज क्या रहे हैं। कंसोल डॉट लॉग,
आइटम, और मैं यहाँ पे आइटम को कंसोल करके चेक करता हूँ। तो ये जो हमने बनाया है यूज स्टेट, इसको अभी के लिए कमेंट करते हैं। हाँ, अब मैं एक बार कंसोल में आता हूँ, मैं इसको चेक करता हूँ, ये हटा देते हैं। तो यस, चेक द आइटम में पूरा डिटेल्स चला गया, जिसको चेक कर रहे हैं उसकी पूरी डिटेल्स चली गई है। अब इस डिटेल्स के साथ हमें ये चेक्ड स्टेट भी भेजना है कि चेक्ड स्टेट को ट्रू कर दो, जिसपे मैं क्लिक करूं उसका स्टेट क्या हो जाना चाहिए, ट्रू हो जाना चाहिए। तो डिस्पैच या ऐसा करते हैं कि ये जो सेट करेंट डिटेल्स है इसको यहां से भेज देते हैं, पहले इसको सेट करा देते हैं ये हटा के मैं सेट करेंट डिटेल्स में, बिकॉज ये एक ऑब्जेक्ट है, व्हाटएवर द करेंट डिटेल्स देन चेक्ड शुड बी या करेंट डिटेल्स एंड चेक्ड शुड बी टू ट्रू ओके ठीक है। तो अगर हम सेट करें डिटेल्स है, अच्छा ठीक है, करेंट डिटेल्स में जो भी है और ये चेक थ्रू हो जाएगा, और शिपिंग में ये आइटम की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, तो चलो ये मैंने करा दिया। अब मैं क्या करूंगा, मैं ये यहां से हटा देता हूँ। अब मैं यहाँ पे ये जो सेट करेंट डिटेल्स हमने करा है, तो मैं इसको अभी के लिए कमेंट कर देता हूँ, और यहाँ पे कंसोल लगा के चेक करता हूँ कि काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कंसोल डॉट लॉग करेंट डिटेल्स एंड दैट्स इट, लेट मी चेक कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैंने इसको कॉपी करा, ये कहाँ पे आ रहा है, ये स्टूडेंट का इशू। लाइन नंबर 26 ठीक है। अब मैं इसको रिफ्रेश कर दिया, अब देखो करेंट डिटेल्स में, देखो अभी करेंट डिटेल्स क्या आ रहा है, एम्प्टी आ रहा है ना, चेक्ड फॉल्स है और शिपिंग भी एम्प्टी ऑब्जेक्ट है। अब मैं इस पे क्लिक करता हूँ, फिर देखता हूँ। जब मैंने क्लिक किया तो हमारा चेक्ड हो गया ट्रू और शिपिंग में पूरी वैल्यू आ गई। चेक्ड क्या हो गया, ट्रू हो गया और शिपिंग में पूरी वैल्यू आ गई, दिख रहा है ये। तो ये हमें मिल रहा है, मतलब सही है, अभी तक हम सही कर रहे हैं। अब मैं क्या करता हूँ कि एक यूज इफेक्ट लगाऊंगा कि जब भी करेंट डिटेल्स चेंज हो तो एक्शन डिस्पैच कर दो। तो एक मैं लगाता हूँ, इफ करेंट डिटेल्स चेंज देन देन डिस्पैच
dispatch an action. यही रिएक्ट, अगर तुम्हें रिडक्स के साथ खेलने आ गया और अपने स्पीड को हैंडल करने आ गया तो तुम्हारी पूरी चीज सॉर्टेड है रिएक्ट में. रिएक्ट इतना प्यारा लैंग्वेज, इतना प्यारा फ्रेमवर्क है कि अगर तुम्हें स्पीड हैंडल करने आ गया सही तरीके से और वो डेटा को ट्रांसफर करने सही तरीके से आ गया, देन एवरीथिंग इज सॉर्टेड. तो अभी हमने क्या करा है, अभी हमने कुछ नहीं करा है. हम चाहते थे कि इनमें से कोई भी डिटेल सेलेक्ट हो वो रिड्यूसर के पास जाए, तो बट मुझे उसका चेकड स्टेट भी चाहिए था. तो मैंने एक स्टेट बनाया जिसमें पहले इनिशियली चेकड को फॉल्स रखा और सीपी को एम्प्टी ऑब्जेक्ट रखा. जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये पूरा मेरे को एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है जिसके अंदर चेकड की वैल्यू ट्रू है और पूरी सीपिंग की डिटेल्स मिल रही है. तो अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा कि यूज इफेक्ट कॉल करूंगा. So we have to call one use effect here, and inside this use effect I'm going to pass this current details state. So jab bhi ye current details state change hoga hame action dispatch karna hai. So dispatch an action. डिस्पैच और क्या डिस्पैच करना है ये हमने जो बनाया हुआ है. डिस्पैच दिस विथ व्हाट दिस करंट डिटेल्स. मैंने करंट डिटेल्स में एक्शन डिस्पैच कर दिया. जब भी करंट डिटेल्स चेंज होगा हमारा एक्शन चेंज हो जाएगा. हमारा एक्शन ये करेंट शिपिंग एड्रेस कॉल हो जाएगा और इसके अंदर जो भी पेलोड आ रहा होगा, जो भी पेलोड आप भेज रहे हो वो पेलोड जाके रिड्यूसर में सेव हो जाएगा. सो लेट मी चेक ऑन द शिपिंग डिटेल्स पेज. तो मैं क्या करता हूँ, अच्छा तो मुझे यहाँ पे कॉमा लगाना पड़ेगा. अब मुझे यहाँ पे यूज सेलेक्टर से मैं डेटा गेट करके करने की कोशिश करता हूँ. तो ये मैं अभी कंसोल हटा देता हूँ. Current shipping equals to use selector and it takes state as an argument and state dot हमारे reducer का नाम क्या है वो जाके मैं store में देख लेता हूँ. Current shipping x. So let me do inside this file shipping dot नहीं यार state dot this and it adds it control dot log. ये जो अब इसमें क्या डेटा आ रहा है ये चेक कर लेते हैं कि स्टोर में जाके चीजें सेव हो रही है कि नहीं हो रही है. रिड्यूसर और ये करंट शिपिंग it. Now what you can do, ठीक है. So let me do this, and now I have to check this. So when I click on it, तो करेंट शिपिंग रिड्यूसर के पास डेटा है और एक चेक्ड भी है और शिपिंग आईडीज भी है. दिख रही है तुम्हें गाइस, ये मतलब हमारे रिड्यूसर में डेटा जाके सेव हो रहा है. हमने यहाँ पे सेलेक्टर से डेटा गेट करा है तो हमारे रिड्यूसर में डेटा हमें मिल रहा है. करंट शिपिंग में हमें इस कंसोल में हमें वो पूरा डिटेल्स मिल रहा है. तो ऑन द बेसिस ऑफ दिस व्हाट वी कैन डू, ऑन द बेसिस ऑफ दिस वी आर गोइंग टू स्टोर, वी आर गोइंग टू मेक इट चेक ऑलवेज.
अभी देखो रिड्यूसर में हमारे पास चेक्ड फॉल्स है क्योंकि हमने पेज रिफ्रेश कर दिया, और जब हम क्लिक करेंगे ठीक है, तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, मैं एक कंडीशन लगा देता हूँ कि भैया अगर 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 चेक ऑन क्लिक है और चेक्ड में चेक्ड में मैं क्या पास करता हूँ, ठीक है, चेक्ड में जो भी हमारे पास यहाँ पे सेव है करंट शिपिंग डॉट चेक्ड पे मैं डेटा सेट कर देता हूँ, करंट शिपिंग डॉट फिक्स ठीक है। अब मैं तो प्रॉब्लम इज दिस कि जब हम स्पीच पे आते हैं तो हमारा करंट शिपिंग रिड्यूसर क्या होता है, एम्प्टी हो जाता है, तो दिस इज नॉट अ वे टू हैंडल इट। सो अब इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि जब हम भेज रहे हैं तो रिड्यूसर के पास तो डेटा जा रहा है, बट जब हम उस पेज से बाहर आते हैं तो डेटा नहीं रहता है। तो इसके लिए वी कैन डू वन थिंग कि हम इसको लोकल स्टोरेज में भी सेट कर लेते हैं और इनिशियल स्टेट इसको दे देते हैं। मैं क्या कहना चाहता हूँ कि जब आप यहाँ से एक्शन डिस्पैच कर रहे हो ना, ये हैंडल चेक, तो स्पीच भी स्टेट है जो तुम्हारे करंट डिटेल्स को ऐड कर रहा है, करंट डिटेल्स की बेसिस पे तुम चेंज करा रहे हो करंट शिपिंग एड्रेस। बट अब ये मैं जो शिपिंग एड्रेस करा रहा हूँ इसके अंदर मुझे एक काम करना पड़ेगा कि मुझे लोकल स्टोरेज में भी डेटा को सेट कराना पड़ेगा। तो लोकल स्टोरेज में डेटा को सेट कराने के लिए मैं यहाँ पर सेट करा देता हूँ, कैन वी हैंडल द लोकल स्टोरेज स्टफ हियर, यस आई कैन डू, लेट मी चेक अनदर एक्शंस जहां पे हमने लोकल स्टोरेज को या तो हमने कुछ ऐसा लोकल स्टोरेज को सेट किया था, तो मैं लोकल स्टोरेज में सेट कर देता हूँ आइटम को, तो डिस्पैच करने के बाद लोकल स्टोरेज में सेट कर दो डेटा, और क्योंकि मुझे ये मिला था कहाँ, प्रोडक्ट एड टू कार्ट में, तो मुझे ये स्टोर भी लाना पड़ेगा, तो मैं ये स्टोर भी लेके आ जाता हूँ और एक बार मैं डेटा को कंसोल करा लेता हूँ यहाँ पे, डेटा डेटा अब देखते हैं कि लोकल स्टोरेज में सेट हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि इनिशियल स्टेट तो देना पड़ेगा ना लोकल स्टोरेज से लाके। तो आई थिंक व्हेन आई क्लिक ऑन इट हमारे पास सिर्फ दो ही चीज है लोकल स्टोरेज में, टू करंट शिपिंग डिटेल्स। तो चलो मैं डेटा को देख लेता हूँ, क्या डेटा मिल रहा है हमें, अच्छा, सॉरी ये चेंज करना पड़ेगा ना, कार्ट आइटम्स की जगह क्या करंट शिपिंग एड्रेस, करंट सेकंड आई हैव टू जस्ट चेक इट, हाँ ठीक है,
इतना कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, मैं सीधा लोकल स्टोरेज में करंट शिपिंग डिटेल्स नाम का की बनाता हूँ और इसके अंदर ये सीधा करंट शिपिंग एड्रेस भेज देता हूँ और ये मैं रिमूव कर देता हूँ। मुझे ये भी रिमूव करना पड़ेगा, कनेक्ट कर दिया एंड नाउ लेट मी चेक। यस, करंट शिपिंग डिटेल्स में हमें ये पूरा स्टेट मिल रहा है ना, चेक्ड ट्रू और पूरी शिपिंग की डिटेल्स है ना गाइस। तो अब मैं क्या करता हूँ कि मैं, क्योंकि ये मैंने तभी इसलिए करा क्योंकि जब मैं रिड्यूसर के पास 170497, तो जब मैं 1704 So, मैं इसलिए कर रहा था कि जब मैं पेज रिफ्रेश कर रहा था तो उसका स्टेट गायब हो जा रहा था, तो इसलिए मैंने लोकल स्टोरेज में सेट करा दिया। अब मैं क्या करूंगा कि इसके इनिशियल स्टेट को ना, जो स्टोर है ना, इसके इनिशियल स्टेट में जहां पे जैसे हमने लोकल स्टोरेज से डेटा और चीजों के लिए गेट करा है, वैसे इसके लिए भी गेट करके मैं इसकी इनिशियल स्टेट में डाल दूंगा। तो वॉट आई कैन डू, आई कैन मेक वन हियर डेटा फ्रॉम shipping from local storage is equals to local storage dot get item, और यहाँ पे मैं get item कर लिया और इसके अंदर item क्या है, क्या हम कर रहे थे बताओ, कहाँ है, करंट शिपिंग डिटेल्स, मैं स्टोर में आता हूँ तो गेट आइटम करंट शिपिंग डिटेल्स, अगर ऐसा है तो जेसन डॉट पार्स लोकल स्टोरेज डॉट व्हाट गेट आइटम, और इसके अंदर मैंने पास कर दिए, अगर ये है तो ठीक है, अदरवाइज एम्प्टी, व्हाट एम्प्टी ऑब्जेक्ट, या तुम नल कर दो जो मैंने वो कर दो। आई थिंक इट वुड वर्क फॉर यू, हमने लोकल स्टोरेज में से इनिशियल स्टेट गेट करा है, अगर लोकल स्टोरेज में तुम्हारे पास ये शिपिंग डिटेल्स है तो लेके आ जाएगा, अरे यार, और अगर नहीं होगा तो नल आएगा। अब मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा कि जो हमारे पास ये जो करंट शिपिंग एड्रेस है, इस करंट शिपिंग एड्रेस पे जो करंट शिपिंग एड्रेस है का रिड्यूसर है, इसके अंदर जो हमने कीज बनाई है, क्या की बनाई है, ये करंट शिपिंग डिटेल, तो भैया जो करंट शिपिंग डिटेल जो होगा इनिशियली कहां से उठाएगा, लोकल स्टोरेज से, मैंने इसमें डाल दिया, दैट्स इट। अगर तुम इनिशियल स्टेट देखोगे तो तुम्हें दिखना चाहिए, पेज रिफ्रेश हो गया था, ओके कोई नहीं, मैं एक बार क्लिक करता हूँ, अच्छा मे बी थोड़ा प्रॉब्लम करेगा ये, तो धीरा कर, शिपिंग डिटेल आ जाओ, हम्म,
Yes, now we have the two details. So let me check my initial state. So initial state में तीन चीजें हैं. Current shipping address में भी कुछ नहीं है. Checked false है. Shipping कुछ नहीं है. अब मैं check करता हूँ. तो अगर अब मैं देखूंगा तो ठीक है, check true है. और application में भी हमारे पास चीजें हैं. बट अगर मैं अनचेक्ड करता हूं, ठीक है, मैं चेक ट्रू नहीं भेजूंगा, स्टेट ही भेजूंगा. तो ठीक है, तो लेट मी डू ओके. जब मैं पेज रिफ्रेश करता हूँ तो गायब हो जाता है. एक बार मैं बैक करता हूँ और मैं अगर शिपिंग डिटेल्स पे आऊँ तो पेज इनिशियली फॉल्स है, तो वो जा रहा है. तो प्रॉब्लम है, थोड़ा कहीं ना कहीं इशू है एक. तो वी हैव टू फिगर इट आउट. अच्छा, समझ में आ रहा है कि मैंने अभी तक क्या किया है? तो इनिशियली करंट डिटेल्स जो हम इसमें भेज रहे हैं ना, सेट करा रहे हैं, तो जब भी वो चेंज होता है करंट डिटेल्स, तो ये एक्शन डिस्पैच होता है. तो मैं क्या बोलता हूँ कि ओके, मैं एक कंडीशन ना लगा दू यहाँ पे कि जो करंट डिटेल्स है ना, ये जो स्टेट है हमारे पास करंट डिटेल्स का, मैं अगर ये तभी एक्शन डिस्पैच करूंगा जब चेक इसका ट्रू हो. तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ एक कंडीशन कि इफ करंट डिटेल्स डॉट चेक्ड है तभी ये डिस्पैच करो. यही इसके स्टेट को चेंज कर देता है. तो कर दिया. अब एक बार चेक करते हैं. अगर मैं इसको चेक कर दिया और अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूं, तो हमारे पास ये स्टेट तो सेम है. कंसोल में चेक करते हैं करंट शिपिंग रिड्यूसर में. हाँ, ये तो ट्रू है बट अनचेक हो गया है. अब हमारे पास स्टेट तो सही मिल रहा है, चेक्ड मिल रहा है. बट अगर मैं इसको चेंज करके आदर्श टू वाला यूज करता हूँ तो हाँ, ये मिल रहा है. ठीक है, तो प्रॉब्लम सिर्फ JSX में है. इस लाइन ऑफ कोड में ही प्रॉब्लम है कि जहां पे हम चेक्ड पे करंट शिपिंग डॉट चेक्ड कर रहे हैं, ये क्यों नहीं मिल रहा है. तो लेट मी डू करंट शिपिंग डॉट चेक्ड. क्या मिलता है? अच्छा, तो करंट शिपिंग रिड्यूसर में करंट शिपिंग डिटेल्स है, तो वो इसके कारण नहीं मिल रहा है ना. तो यही प्रॉब्लम था. तो प्रॉब्लम क्या था कि जब हम ये करंट शिपिंग डिटेल्स डॉट चेक्ड है, तो नाउ इट वर्क्स आई थिंक. लेट मी ट्राई. ठीक है, अब मुझे ये तो अब स्टेट तो हमारा हैंडल हो रहा है परफेक्टली. बट ओके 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 ओके
ये दोनों आइटम के लिए कर दे रहा है चेक्ड। प्रॉब्लम है कि ये दोनों आइटम के लिए चेक्ड कर दे रहा है। आई मीन कि जब हम मैप करते हैं तो सीधा देख रहा है कि करंट शिपिंग डिटेल्स डॉट चेक ट्रू है। तो इसके लिए हमें एक कंडीशन और लगानी पड़ेगी कि इफ आइटम, अब अच्छा अभी तक मुझे बताएगा बताओगे कि चीजें समझ में आ रही हैं, ये स्टेट हैंडलिंग है, मैं खुद किए जा रहा हूँ। नाइस nice. कोई बताएगा? चीजें क्लियर हो रही है? तो यार बता भी दिया करो यार, हाँ हाँ या ना में तो ये बताना है। ठीक है, अभी तक तो हमने हैंडल तो सही करा है, बट एक कंडीशन पे हमें बस देखना है कि हम चेक्ड उसी को देंगे जिसकी आइटम, मतलब अभी क्या हो रहा है कि हमारे इसके अंदर अगर तुम करंट रिड्यूसर के अंदर देखोगे, एक बार मैं पहले तो इसको सही कर दूं, हैंडल चेक्ड है ना, तो चेक ट्रू ना करके मैं एक्सक्लेमेटरी चेक्ड कर देता हूं, जिससे क्या होगा, नहीं चेक्ड इज इक्वल्स टू ये वाला स्टेट, करेंट डिटेल्स डॉट चेक्ड, करेंट डिटेल्स डॉट रीचेक्ड, और यहाँ पे मैं एक एक्सक्लेमेटरी लगा देता हूँ। अब आई थिंक ठीक है, तो ये जो है ना, ठीक ठीक है, हमें मिल तो रहा है रिड्यूसर में, मैं उसके हिसाब से ना डेटा गेट कर लूंगा वहां पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ओके, सो अब मुझे क्या करना है कि मैं यहाँ पे तो डेटा गेट कर लिया, जो भी चेक्ड आइटम होगा उसके उसकी करस्पॉन्डिंग जो डेटा होगा वो यहाँ पे हम शो कर रहे होंगे। तो ये जो करंट शिपिंग डिटेल्स है ये किस पेज में है? शिपिंग डिटेल्स वाले पेज पे तो नहीं है, शिपिंग कार्ट वाली पेज पे। तो अब मैं जैसे यहाँ पे डेटा निकाला था, इसकी कोरिस्पॉन्डिंग ये वाला करंट शिपिंग कौन सा एड्रेस है वो मैं ऐड टू कार्ट में निकाल लेता हूँ। तो लेट मी डू समथिंग हियर, कंसोल से ये करंट शिपिंग। अब देखो तो यहाँ पे जो हमारे पास एड योर शिपिंग डिटेल्स है
उसके पहले ये हमारा शिपिंग डिटेल्स है, यहाँ पे मैं शो करा देता हूँ डिटेल्स को। तो करंट शिपिंग एड्रेस में क्या क्या आता है, करंट शिपिंग एड्रेस में ठीक है, और मैं एक बॉक्स ले लेता हूँ और इसके अंदर टाइपोग्राफी और टाइपोग्राफी में क्या क्या था उसके अंदर देख लेते हैं ना, इसमें एप्लीकेशन में शिपिंग आईडी, शिपिंग नेम, तो शिपिंग जो भी है डॉट नेम, तो शिपिंग डॉट नेम, सिमिलरली नेम हो गया, कॉन्टेक्ट नंबर हो गया। तो एक काम करते हैं ना इसमें, एक उसके अंदर अमाउंट, हाँ नहीं अमाउंट थोड़ी दिखाओगे, नेम शुड बी डॉलर, आई थिंक इट वर्क्स, या सिमिलरली ये हम जब डायनामिक जावास्क्रिप्ट के अंदर हम लिखना चाहते हैं तो ऐसे देते हैं कॉन्टेक्ट, आप लोगों को पता ही है लिटरल स्ट्रिंग्स होते हैं ये, तो डॉलर ठीक है बढ़िया है। सिमिलरली एक बार इसको निकाल ही लो ना, नेम हो गया, एड्रेस, एड्रेस इज डॉलर, मिल गया था मोबाइल, यहाँ पे एड्रेस लैंडमार्क लैंडमार्क शुड बी फोर्ट दिस लैंडमार्क, ठीक है। एंड नाउ पिन कोड शुड बी उसमें बॉक्स को लाना पड़ेगा, बॉक्स को इंपोर्ट ही कर लेते हैं, ओके आई थिंक इट इज एम्प्टी, हमने कुछ गलत करा है क्या, ये लिटरल स्ट्रिंग भी प्रिंट करा दे रहा है। लेट मी चेक, अच्छा, तो कौन, अच्छा तो यहाँ पे तुमने वो नहीं दिया ना नेम, एक बार मैं ये कंट्रोल सी करके हटा देता हूँ, चेक करता हूँ। नहीं मिल रहा है,
क्या करेंट शिपिंग यहाँ पे एक बार कंसोल कर लो, कंसोल डॉट लॉग। यार पहले इसको पेस्ट ही कर देते हैं ना। हाँ देखता हूँ मैं करंट से मिल भी रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो रहा है बट अच्छा हाँ, तो करंट शिपिंग के अंदर है करंट शिपिंग डिटेल डॉट शिपिंग, तो मुझे मैपिंग जो करनी होगी वो इसकी कोरिस्पॉन्डिंग करनी पड़ेगी जो मैंने अभी गलती करा है। करंट शिपिंग डॉट करंट शिपिंग डिटेल्स डिटेल्स डॉट। तो ऐसा करो ना, इतना गंदा क्यों कर रहे हो कोड को। ये ऑब्जेक्ट ही तो है करंट शिपिंग, ऑब्जेक्ट है। तो इस ऑब्जेक्ट से हम करंट शिपिंग डिटेल्स निकाल लेते हैं। तो हम कुछ ऐसा कर देते हैं ना, डिस्ट्रक्ट कर लेते हैं, कोड भी गंदा नहीं होगा। ठीक है अब देखना, करंट शिपिंग इज नॉट डिफाइंड। कहाँ पे? अच्छा अच्छा ठीक है, बट इसमें देख लेते हैं करंट शिपिंग में क्या क्या रहा है। हाँ तो अब मैं क्या करता हूँ कि करंट शिपिंग डिटेल्स जो है करंट शिपिंग डिटेल्स से मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ पॉन्स। शिपिंग ऑन शिपिंग फ्रॉम दिस करंट शिपिंग डिटेल्स। अब इस शिपिंग पे मैं मैपिंग कर देता हूँ। तो मैपिंग क्या था, शिपिंग डॉट नेम, शिपिंग डॉट मोबाइल, सिमिलरली ओके। ठीक है, और मैं इसको चेंज कर देता हूँ शिपिंग से करंट शिपिंग डिटेल्स लगाया है। ठीक है, नाउ लेट मी चेक अगर सब कुछ सही है। हाँ सही है, यस इट इज मैप नाउ। सो हमारे पास शिपिंग डिटेल्स यहाँ पे सारे आ गए हैं और उसके कोरिस्पॉन्डिंग हमारे पास डेटा आ चुका है। तो अब मान लो कि अभी देखो नेम मैं यहाँ पे वो भी लगा देता हूँ जिससे समझ में आता रहेगा, नेम कॉन्टेक्ट नंबर एड्रेस लैंडमार्क इनपुट। जैसे चेंज हुआ, हाँ कॉल आ रहा है काफी। सो अब मैं मान लो कि मैं शिपिंग डिटेल्स चेंज करता हूँ, यहाँ पे आके मैं आदर्श टू वाला सेलेक्ट करता हूँ। ठीक है, और अब मैं बैक करता हूँ इस पे। तो देखो यहाँ करंट शिपिंग डिटेल्स आदर्श टू आ गया, दिख रहा है गाइस? इज इट मेक सेंस? Does that make sense? दिख रहा है अभी डिटेल्स? यस सर, सॉरी
बोलो, मैं सुनना चाहता हूँ तुम लोगों को, बहुत दिन हो गया तुम लोग की आवाज सुने हुए, बताओ इज इट मेक सेंस। अब देखो, अब मैं यहां से चेंज करके आदर्श वाले को फिर से चेंज कर देता हूँ और मैं बैक करता हूँ, तो अब हमारे पास करेंट डिटेल्स में क्या आ गया, आदर्श वाले डिटेल्स आ गया। ठीक है, चलेगा? यस सर, यस। मतलब अब क्योंकि देखो ये तभी पॉसिबल हो पाया, ये मैं तो ये कभी भी एज अ फ्रेशर मैं तुम लोगों को एक बहुत ही छोटी सी चीज एडवाइस करूंगा कि कभी ये मत देखो कि कोड कैसे चल रहा है, लॉजिक पे ध्यान दो, क्योंकि एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच कम्स इन योर डे टू डे प्रैक्टिस। जब तुम कोड कर रहे होगे डिपेंडेंसी तुम्हारी बढ़ेगी एज अ टीम पे, तो चीजें ऐसे चेंज होती जाएंगी, मतलब तुम्हें लॉजिकली सोचना है कि कैसे हम हैंडल करना है हमें किसी चीज को, तो कोड के पीछे की सर ने ये कर दिया मतलब ये ट्रू है, ये सही है, यही रट लेते हैं कैसे करना होता है, मतलब रिड्यूसर के साथ ऐसे खेलना होता है। तो पहले सिनेरियो समझो कि प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम के साथ फिर सॉल्व करने की कोशिश करो। तो ये मुझे भी नहीं अभी पता था कि मुझे ये स्टेट जाके रिड्यूसर से हैंडल करना पड़ेगा, फिर मैं कोशिश किया रिड्यूसर से हैंडल करने का, फिर भी नहीं हुआ, मतलब रिड्यूसर से हो रहा था बट लोकल इनिशियली वो एम्प्टी स्टेट आ रहा था जब पेज रिफ्रेश करते थे। फिर मैंने सोचा कि नहीं, अब तो रिड्यूसर में हमने डेटा डाल दिया है तो सही बात है, बट साथ साथ हमें एप्लीकेशन के अंदर लोकल स्टोरेज में भी डालना पड़ेगा। अब मैं जब लोकल स्टोरेज में डाल दिया तो मैं बोला स्टोर तुम क्या करो कि इनिशियली जब लोकल स्टोरेज में जो भी अपडेटेड डेटा हो उसको एज इनिशियल स्टेट सेट कर दो, तो उसने सेट कर दिया। तो दैट्स द वे कि हम चीजों को हैंडल कर पाए। अगर हम ये प्रॉप्स और कॉल बैक के थ्रू हैंडल करने की कोशिश करते तो इट इज क्वाइट टफ टू हैंडल, बहुत ही टफ होता और हैंडल भी नहीं होता। तो यहाँ पे आपने रिड्यूसर भी आपने देखा कि रिडक्स स्टेट के अंदर हम कैसे डेटा को लेके गए, क्योंकि तभी तो हम यहाँ पे डेटा लेके आ पा रहे हैं। अभी देखो हमने सेट कहाँ करा था, हमने सेट करा था इसको इस पेज पे, शिपिंग वाले पेज पे, शिपिंग डिटेल्स वाले पेज पे, हमने यहीं से तो एक्शन डिस्पैच कराया ना, ये सेफ शिपिंग डिटेल्स, सेफ शिपिंग सॉरी ये वाला कहाँ गया, ये वाला करंट शिपिंग एड्रेस, बट ये पेज कौन सा है, शिपिंग डिटेल्स, यहाँ से हमने डिस्पैच किया। बट अगर हमें अब एड टू कार्ट पे चाहिए होता तो हमें अपडेटेड डेटा मिल रहा है, जस्ट बिकॉज ऑफ कि हम यहाँ डेटा कहाँ से गेट कर रहे हैं, सेलेक्टर से डेटा गेट कर रहे हैं, एंड दिस इज योर सेलेक्टर, करंट शिपिंग डिटेल्स निकाला, वहां से फिर शिपिंग निकाला, शिपिंग को मैप कर दिया, तो तुम्हारे लोकल स्टोरेज का भी काम आया, तुम्हारे रिड्यूसर का भी, रिडक्स का भी काम आया, और तुम्हारे क्योंकि पेज पे ट्रांसफर करना और इट इज नॉट टू इजी, तो तुमने अब ये चीजें हैंडल कर ली है। तो यहाँ पे हमें उसकी डिटेल्स सारे मिल रहा है, करंट डिटेल्स, अगर किसी को यूज करना है, कोई को ऐड करना है तो यहाँ पे नया ऐड कर सकता है, ये यहाँ दिख जाएगा, उसको सेलेक्ट कर देगा, उसकी करंट डिटेल्स यहाँ पे सेलेक्टेड आ जाएगी जिसपे वो शिपिंग करना चाहता है। ठीक है, चलेगा? बहुत बढ़िया। तो वी हैव डन दिस करंट शिपिंग डिटेल्स पार्ट, एंड नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू मेक अ ऑर्डर। सो व्हेन आई क्लिक ऑन दिस 411111 एंड अब मैं अगर पे करता हूं, तो पे करते टाइम हमें क्या करना होगा कि इस डिटेल्स को मैं यहाँ क्यों लेके आया, रीजन बिहाइंड कि जब आप पे करोगे तो जो ऑर्डर, अब देखो तुमने पेमेंट गेटवे इंटीग्रेट कर लिया है, तुमने शिपिंग वाली चीजों को कंट्रोल कर लिया है, अब क्या करना पड़ेगा तुम्हें, क्या बच रहा है, ऑर्डर्स की पार्ट। तो ऑर्डर्स में क्या करना होता है कि ट्रांजेक्शन की सक्सेस पे तुम्हें क्या करना होगा कि उस शिपिंग डिटेल्स पे तुम्हें क्या करना पड़ेगा, उसके प्रोडक्ट को डिस्पैच करना पड़ेगा, डिस्पैच रिड्यूसर वाला डिस्पैच नहीं, तुम्हें क्या करना पड़ेगा, तुम्हें उसका भाई सामान भी तो भेजोगे ना, पैसा लेके रख थोड़ी लोगे, भेजोगे ना, तो अब तुम्हें उसके कोरिस्पॉन्डिंग क्या बनाना पड़ेगा, ऑर्डर बनाना पड़ेगा कि ऑर्डर में क्या क्या होगा, ऑर्डर में ये करंट शिपिंग डिटेल्स जो तुमने लेके आया है यहाँ पे, और दूसरा कि क्या तुम्हारा ट्रांजेक्शन सक्सेसफुली डन हो पाया है कि नहीं हुआ है, अगर हो गया है तो शिप कर दो, नहीं हुआ है तो जो भी करना है तुम वो करो। ठीक है, तो अब इसके लिए हम एक बार हैंडल करने जाते हैं, सोचते कैसे हैंडल कर सकते हैं। तो नाउ सो यस, तो इट वर्क्स एज एक्सपेक्टेड, लेट मी चेक वन मोर टाइम। तो व्हेन आई क्लिक ऑन इट,
just take this and go back. Yes, it changed. तो ठीक है, बढ़िया है. तो अब इसके बाद we have to handle the order system of and all. तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि अब हमें फिर बैक जाना पड़ेगा अपने बैकएंड पे. तो बैकएंड के अंदर वी आर गोइंग इनसाइड आवर बैकएंड. अब मैं जाऊंगा, सबसे पहले मैं क्रिएट क्या करूंगा, मैं मॉडल क्रिएट करूंगा ऑब्वियसली. वो एक मैं फाइल बनाता हूँ, उसका नाम रखते हैं ऑर्डर, यूजर ऑर्डर, ऑर्डर मॉडल डॉट जेएस. और इसके अंदर जैसे हमने ये उठाया है, इधर उठा लेते हैं हिट कोड, वो कैटेगरी स्कीमा की जगह हो जाएगा ऑर्डर स्कीमा. और यहाँ से मिल जाएगा तुम्हारा ऑर्डर और ये हो जाएगा ऑर्डर स्कीमा ऑर्डर. नाउ दिस ऑर्डर, अब सोचना है कि ऑर्डर में क्या क्या होगा, ऑर्डर के अंदर क्या क्या होगा. तो ऑर्डर के अंदर क्या क्या होता है बताओ. जब तुम ऑर्डर करने जाओगे, ऑर्डर करने जाओगे तो इस कार्ट में जो भी आइटम होगा जिसका पेमेंट तुमने यहां से लिया हुआ है वो सारा आइटम्स भेजोगे, भेजोगे ना. तो मैं क्या कर सकता हूं कि ऑर्डर के अंदर सबसे पहले जो हमारे पास डिटेल होगा वो होगा प्रोडक्ट्स ही होगा ऑब्वियसली. और जो प्रोडक्ट्स होगा, क्या ये प्रोडक्ट्स, बिकॉज ये एरे ऑफ आइटम्स हैं, तो हमें मॉडल में अगर सिप करना था तो हमने स्कीमा बनाया था. जब भी हम ऑर्डर बनाएंगे तो प्रोडक्ट, तो लेट मी चेक माय यूजर मॉडल. तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हमने कार्ड को तो हैंडल करा नहीं है बैकएंड से. ठीक है, तो लेट मी डू वन थिंग, यस सान हैव यू समथिंग. सान डू यू वॉन्ट समथिंग फ्रॉम मी. अरे हाउ टू डिफाइन अ स्कीमा, स्कीमा फॉर स्टोरिंग एरे ऑफ आइटम्स इनसाइड मोंगोस मॉडल. टाइप एरे डिफॉल्ट ये, ठीक है मैं ये यूज कर लेता हूँ. तो मैं वही यूज कर लेता हूँ ना जो हमारे पास है, कहाँ है भाई, ऑर्डर मॉडल एंड इनसाइड दिस प्रोडक्ट्स. जो हमारा टाइप होगा, टाइप को मैं बना देता हूँ एक एम्प्टी एरे और उसके अंदर एक ऑब्जेक्ट. और ऑब्जेक्ट में हमारे पास बताओ क्या क्या कार्ट आइटम्स में क्या क्या है. तो लेट मी डू, लेट मी ट्राई हियर, एप्लीकेशन में देख लेता हूँ कि भैया कार्ट आइटम्स में क्या क्या है. ओके मेरे यूजर डिटेल्स नहीं है, उड़ गए, क्या बात करो. ठीक है, तो इसमें क्या क्या है, हमें क्या क्या भेजना पड़ेगा बताओ. हमें आईडी स्टोर करनी होगी, आईडी स्टोर करनी होगी ना.
और आईडी चलो कोई नहीं, मैं एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट डाल देता हूँ अभी के लिए, जो भी आएगा ना कार्ट आइटम से जो भेजेंगे वो सबको स्टोर करा देंगे। तो ठीक है, डज इट मेक सेंस? तो टाइप टाइप मैं यहाँ दे देता हूँ एरे, और टाइप एरे, और डिफॉल्ट में दे देता हूँ डिफॉल्ट में, डिफॉल्ट में अपन दे देते हैं हम क्या दे देंगे, डिफॉल्ट में एक एम्प्टी एरे दे देते हैं, चलेगा बढ़िया। तो ये हमारा प्रोडक्ट्स हो गया। आफ्टर दिस प्रोडक्ट्स अगर आप देखोगे तो नेम हमने स्टोर करा, ठीक है। इसके बाद हमें एज अ ऑर्डर स्कीमा में हमें क्या सेव करना होगा बताओ? सबसे इंपॉर्टेंट है ट्रांजेक्शन आईडी, क्या इसके बिना कुछ कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना भैया, ट्रांजेक्शन आईडी तो बताएगा कि तुम क्या है, ठीक है। एम्प्टी ऑब्जेक्ट इसको भी रख लेते हैं, तो ठीक है ट्रांजेक्शन आईडी भी हो गया। दूसरा हमारे पास अमाउंट है, और जो हमारा अमाउंट है, अमाउंट का अगर हम टाइप देखेंगे तो ऑब्वियसली टाइप इसका नंबर होगा, ठीक है। प्रोडक्ट्स हो गया, प्रोडक्ट्स कह रहे हो गया जो कार्ट में होगा, ट्रांजेक्शन आईडी है, अमाउंट है। अमाउंट के बाद हमें हमें ये एड्रेस भी तो रखना है जो हम लेके आ रहे हैं, कहाँ पे हमें शिफ्ट करना होगा, तो हम एड्रेस रख लेते हैं, एंड एड्रेस शुड बी व्हाट? तो एड्रेस बेसिकली क्या है, एक पूरा ऑब्जेक्ट है ना एड्रेस में, हाँ एक ऑब्जेक्ट है, तो एड्रेस भी हम एम्प्टी ऑब्जेक्ट रख लेते हैं, ठीक है। अब देखो एड्रेस तो हो गया, अब इसके बाद अब दो तीन चीजें और हैं। एड्रेस के अलावा आपको स्टेटस रखना है कि भैया ऑर्डर का स्टेटस क्या है, भैया पेमेंट वेमेंट हुआ भी है कि नहीं हुआ। तो स्टेटस के लिए एक आप एमपी ऑब्जेक्ट ले लीजिए, एड्रेस के अंदर हमारे पास सबसे पहले टाइप हम दे देते हैं इसको स्ट्रिंग, एंड नाउ आफ्टर दैट टाइप वी हैव टू गिव सम डिफॉल्ट वैल्यू, डिफॉल्ट वैल्यू शुड बी, हम एक एम्प्टी भेज देते हैं, हम एनम बेसिकली यूज करेंगे, तो नॉट प्रोसेस्ड हम अभी के लिए भेज देते हैं, क्योंकि भाई ऑब्वियसली अभी प्रोसेस हुआ नहीं होगा इनिशियल स्टेट में। उसके बाद एक हम एनम लेते हैं, एनम का बेसिकली काम क्या होता है, कभी भी तुम ये ध्यान से एनम का कॉन्सेप्ट समझना। एनम बेसिकली क्या होता है कि जब आप माई सीक्वल डेटाबेस के साथ काम करते हो या किसी भी मोंगो डीबी के साथ काम करते हो, तो एनम का काम क्या होता है कि तुम्हारे पास दो तीन कीज होंगे, उसकी उसकी इनिशियल वैल्यू फॉल्स होगी और बाद में तुम उसको ट्रू कराओगे। तो इट इज समथिंग लाइक दिस, इफ आई एम टॉकिंग अबाउट एनम इन डेटाबेस, तो एनम इज अ स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट विद अ वैल्यू चूजन फ्रॉम अ लिस्ट ऑफ प्रिमिटेड वैल्यू। तो एक बार देख लो, तो मैं तुम्हें कैसे दिखाऊं व्हाई यूज एनम सीक्वल। अब देखो यहाँ पे है, यहाँ इस वाले सीक्वल एनम को देखना, इसके अंदर हमारा नेम है, जो नेम क्या होगा बताओ? नेम स्ट्रिंग है, नेम स्ट्रिंग है, और जेंडर के अंदर हमारे पास तीन ऑप्शंस है, मेल है, फीमेल है, अदर है। तो अब बार बार डेटाबेस में जाके हम मेल या फीमेल या अदर तो सेव नहीं करेंगे, तो हमने तीन एनम बना लिया, एक ऑब्जेक्ट के अंदर तीन चीजों को रख लिया, मेल फॉल्स, फीमेल फॉल्स, अदर फॉल्स। जब भी एक नया यूजर एंटर करेगा तो हम उस एनम में मेल की वैल्यू को ट्रू सेव करा लेंगे उस डेटाबेस में, तो वैसे ही फीमेल फॉल्स होगा, अदर फॉल्स होगा। तो वैसे ही कि जब आप यहाँ अमाउंट के साथ खेल रहे हो, आई मीन जब आप ट्रांजेक्शन करते हो, जब आप ऑर्डर कर रहे हो, तो ऑर्डर के अंदर आपको कुछ एनम वैल्यूज स्टोर करनी होगी, और ये एनम वैल्यूज क्या होगा, तो मैं एक पूरी एरे बनाता हूँ कौन कौन सी वैल्यू हमें रखना है। तो दिस इज एन एरे, एंड नाउ सबसे पहले हम
यूज करेंगे ये वाली वैल्यू नॉट प्रोसेस्ड, मतलब जो तुम्हारा स्टेटस है उसमें क्या क्या हो सकता है, एक तो नॉट प्रोसेस्ड, तो ध्यान से समझना, सेकंड प्रोसेसिंग कि हाँ अभी प्रोसेस हो रहा है, थर्ड इज बताओ क्या होगा, प्रोसेस के बाद क्या हो जाता है जब सारी पेमेंट वेमेंट हो गई है तो आप सिफ्ट कर देते हो उसको, तो सिफ्ट, ऐसे ही चौथा बताओ क्या होगा, जब शिपिंग के बाद क्या होता है बताओ, डिलीवर्ड, यही होता है ना, और पांचवा क्या होगा कि प्रोसेस ही नहीं हुआ, प्रोसेस हो गया भाई अगर कल के डेट में तुम किसी ई कॉमर्स से कोई चीज प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो, तुमने पेमेंट कर दिया, तो पेमेंट करने के बाद मान लो कि 3 दिन में वो आने वाला है और वो तुम्हारे पास नहीं पहुंचता है, तो तुम कॉल करते हो ना कस्टमर केयर को कि भैया मेरा प्रोसेस बताओ कि ऑर्डर का क्या प्रोसेस है, अभी तक मेरे पास डिलीवरी नहीं आई, तो जो बीपीओ वाले होते हैं जो बैठे होते हैं उनके पास वो आपसे क्या मांगता है कि भैया सर प्लीज प्रोवाइड योर यूजर आईडी और योर मोबाइल नंबर और जिससे भी आपने ऑर्डर किया है, तो उस मोबाइल नंबर के बिहाफ पे वो क्या करता है, कोई क्वेरी थोड़ी चलाता होगा उसके लिए, हम एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर हमें एक प्रोडक्ट बना के दे देते हैं कि भैया तुम्हें कुछ नहीं करना है, तुम्हें इस इंसान का मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर डालने के बाद उसकी पूरी यूजर की डिटेल्स आ जाएगी, फिर उसकी पूरी ऑर्डर्स की हिस्ट्री आ जाएगी, अब वो ऑर्डर हिस्ट्री चेक करेगा तो उसमें उसको डीबी से कुछ ना कुछ मिल रहा होगा, नहीं तो नॉट प्रोसेस्ड, नहीं तो प्रोसेसिंग, नहीं तो सिप्ड, नहीं तो डिलीवर्ड, और नहीं तो क्या कैंसल्ड, ऑन द बेसिस व्हाट एवर इट्स सेव इनसाइड योर डेटाबेस, तुम्हारा जो बीपीओ वाला बैठा हुआ है वो तुम्हें बताएगा कि सर आपकी ऑर्डर प्रोसेस में है, या सर आपकी ऑर्डर सिप हो चुकी है, सर आपकी ऑर्डर डिलीवर हो गया है, ये आपके घर में किसी दूसरे इंसान ने इसको ले लिया होगा तो आप एक बार चेक कर लो, या सर आपका ऑर्डर कैंसिल हो गया है, तो कैंसिल क्यों है उसका कोई रीजन होगा, तो वो रीजन तुम्हें कौन बीपीओ वाला दे देगा, डज इट मेक सेंस गाइस, ठीक है चल रहा है चलेगा, यस सर। तो हमने एनम सेव कर लिया, मतलब हमने स्टेटस अपना प्रॉपरली सेव कर लिया, उसके बाद स्टेटस के बाद हम एक डिलीवर्ड का एक अपडेटेड डेट लेते हैं कि भैया ये जो भी ऑर्डर है इसका डेट क्या है, उस डेट के बिहाफ पे जो एडमिन डैशबोर्ड वाले होते हैं या जो एडमिन मालिक होता है, मान लो कि तुमने अपना ई कॉमर्स बनाया है, तो तुम ऑन द बेसिस ऑफ डेट तुम आज के पूरे ऑर्डर्स डिटेल्स निकाल सकते हो कि भैया आज आज क्या क्या ऑर्डर हुआ है, कल क्या क्या ऑर्डर हुआ है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट देखो हम अभी स्कीमा डिजाइन कर रहे हैं, मतलब हमारा ऑर्डर्स ऑर्डर के टेबल के अंदर क्या क्या होगा, ऑर्डर के टेबल के अंदर प्रोडक्ट्स का डिटेल्स होगा, उसकी पूरी एरे होगी, ट्रांजेक्शन आईडी होगा, अमाउंट होगा, है ना, एड्रेस होगा, स्टेटस होगा, स्टेटस के बाद डेट होगा, एंड नाउ आफ्टर दिस डेट वन मोर थिंग हमारे पास क्या हो सकता है, यूजर का डिटेल, तो हम इसके अंदर यूजर है तो हम यूजर में उसका पहले टाइप दे देते हैं, तो अगर हमें यूजर टेबल पता है तो हम क्या देते हैं टाइप में, हमने दिया हुआ है ना कहीं पे टाइप, देख लो और टाइप टाइप टाइप, लेट मी चेक प्रोडक्ट मॉडल, कैटेगरी मॉडल, एड्रेस मॉडल में भी टाइप नहीं है, क्या बात कर रहा हूँ, टाइप तो कहीं हमने यूज करा तो है मॉडल के अंदर, हमने प्रोडक्ट में कैटेगरी के लिए यूज किया था, हाँ देखो हमने ये टाइप यूज किया है ना और रेफरेंस, तो ये दोनों हम उठा लेते हैं किसमें, शिपिंग एड्रेस मॉडल में, तो हमारे पास क्या है, सॉरी हमारे पास ऑर्डर मॉडल है ना, तो ऑर्डर मॉडल के अंदर ये मैं टाइप हटा के टाइप मंगूस डॉट स्कीमास डॉट टाइप डॉट ऑब्जेक्ट आईडी, और कौन से टेबल को रेफर करना है, यूजर टेबल को, तो जो यूजर प्लेस किया होगा उस यूजर की डिटेल ऑर्डर वाले टेबल में आ जाएगी, तो यह दैट्स इट, योर स्कीमा इज रेडी, एंड यस we have the products, we have the transaction ID, we have the amount, address, status updated, and the user details, and yes it works. So on the basis of model what we can do, we have to do something
हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एमबीसी पैटर्न, हमें पता है कि एमबीसी पैटर्न पे काम करना है, तो हमने मॉडल डिफाइन कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसके कोरिस्पॉन्डिंग राउट्स डिफाइन करेंगे। तो लेट मी कम इनसाइड द ऐप डॉट जे एस फर्स्ट, एंड हियर इनसाइड द ऐप डॉट जे एस फर्स्ट आई हैव टू मेक मेक अ राउट फाइल फॉर द ऑर्डर राउट्स। तो ऑर्डर राउट डॉट जे एस, और यहां मैं उठा लेता हूं यहां से सर्वर, एंड हमें कैटेगरी कंट्रोलर ये तो चाहिए ही नहीं। क्रिएट, सॉरी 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 सॉरी, क्रिएट ऑर्डर स्लैश यूजर आईडी, कंट्रोलर का नेम चेंज हो जाएगा, तो मैं अभी के लिए रहने देता हूँ। और अब मैं आऊंगा अपने किसके अंदर, app.js के अंदर, तो मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, इंपोर्ट ऑर्डर routes from backend route and order routes.js, and now you can use this here app.use slash API slash orders and order outs. Yeah, it's good. ठीक है, order outs हमारा ready है, और अब मुझे इसके corresponding एक controller बनाना पड़ेगा, तो मैं एक file बना लेता हूँ, order controller dot js. So let me use something like this. Import order from कौन से मॉडल से, ऑर्डर मॉडल डॉट js, नाम चेंज कर देते हैं, क्रिएट यूजर ऑर्डर ट्राई के अंदर जो भी है अभी हटा दो, कंसोल डॉट लॉग या अभी सब कुछ हटा दो यहाँ से, कंसोल डॉट लॉग हेलो फ्रॉम यूजर ऑर्डर कंट्रोलर, ठीक है, और अब मुझे एक्सपोर्ट कर देना होगा, एक्सपोर्ट क्रिएट यूजर ठीक है, कर दिया। अब मैं ये यूज कर लूंगा अपने राउट वाली फाइल में, and that's it. अब मुझे ये इम्पोर्ट भी तो करना पड़ेगा ना, इम्पोर्ट क्रिएट यूजर ऑर्डर फ्रॉम कंट्रोलर्स ऑर्डर कंट्रोलर डॉट js, and now I can simply use this, and let me open my postman. Let me check my API. So yes, we have this token,
एंड आई एम गोइंग टू ओपन सो दिस इज अ पोस्ट काइंड ऑफ रिक्वेस्ट हेडर ऑथोराइजेशन and inside it we have to pass the error with this token. That's it. And now what is my endpoint? So let me copy this endpoint for now. And here api/, let me check my app.js. It is api/ orders, and here create order. Okay, sorry. Create order slash user ID. So I think we have the user ID. So I'm going to copy it and just change to this ID with the required token. And we have the header set. So let me check my console. So sorry, I've sent a request. So checking my console and hello from the user order controller. So this is the message which is coming from the controller. So we are ready with that. I mean, our boilerplate code is ready for handling the user orders. So for now, what we have to do, we have to just do all the mappings, and on the basis of this mapping, we are going to save the details inside the MongoDB. So after that, we have three or four tasks which we have to handle. So I'm going to just give you a brief example. So first, create user order, then we are going to handle the order on the basis of transaction on the front end, then handle. ये तो हो गया user के लिए. और एडमिन पोर्टल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, लिस्ट ऑफ ऑल द ऑर्डर्स ऑन द बेसिस ऑफ डेट एंड सो इनसाइड द एडमिन पोर्टल चेक द स्टेटस ऑफ द ऑफ स्टेटस of any user order. ये काम है, ये दो चीजें करनी है और एक ये काम करना है. उसके बाद ये है ऑर्डर से रिगार्डिंग, और एक बार हमें उसके क्या फिल्टर्स पे वर्क करना है, फिल्टर्स वर्किंग. इतना काम हमारा बच रहा है, और अगर हमारे पास थोड़ा सा टाइम बचेगा तो आई एम गोइंग टू जस्ट चेंज सम UI डिजाइनिंग सो इट लुक्स. और जगह तो सही है, बट जो इनिशियल पेज है हमारा, इधर तो ये सब सही है, बट इनिशियल जो हमारा पेज है ये भी हमारा सही है. दिस पेज, इसकी कार्ड्स के डिजाइन को हम थोड़ा चेंज करेंगे, थोड़ा डायनेमिक करेंगे. तो आई थिंक यू आर डिजाइनिंग फॉर दी कार्ड्स. सो आफ्टर दिस वी आर रेडी टू कम्प्लीट दिस प्रोजेक्ट एंड देन वी विल मूव ऑन द नेक्स्ट थिंग्स. सो यस, दैट्स इट for today. From next lecture we are going to handle these things, and probably we will complete these in the next week. So
लाइट चालू करूं बड़ी वाली? हाँ बोलो म्यूट। गाइस डेट क्या है सर? 23 कैलेंडर पर करने मुझे ओके हाँ जी बताइए आप लोग। ये एक्सेस क्यों नहीं हो रहा है? आई एम सॉरी इट इज नॉट एक्सेसिबल, आई हैव टू कन्वे इट टू एडमिनिस्ट्रेटिव टीम, तो ये एक्सेस नहीं हो रहा है, मैं कुछ एडिट नहीं कर पा रहा। लेट मी चेंज माय ईमेल आईडी। हाँ अभिषेक बता रहे हो? प्रेजेंट सर, प्रेजेंट परसों ही थे आप प्रेजेंट राइट? हाँ सर, प्रीवियस लेक्चर की भी अटेंडेंस रही है। हाँ प्रतीक प्रेजेंट सर, भावेश, प्रेजेंट सर, अमन कुमार सिंह, प्रेजेंट सर, विनय प्रताप सिंह, विनय प्रताप सिंह, सागर मधोक, यस सर, प्रेजेंट सर, बराज संतोष, कोमल तिवारी, कोमल तिवारी, कुमारजीत, थैंक यू सर, ओके, कुमारजीत, कुमारजीत, चंदन कुमार, चंदन कुमार, हिमांशी परासर, हिमांशी परासर, दुपातिव, भावना, प्रेजेंट सर, जयकिशन पांडे, अफजल अकबर शाह, प्रेजेंट सर, प्रकाश दास, प्रकाश दास, आयुषा, सुजॉय, यस सर, प्रेजेंट सर, निखिल त्यागी, निखिल त्यागी, चप्पल थी वो उसके चक्कर में निकाली ना, बैठ इधर, औसफ अनवर, नहीं है, नहीं है, दोनों पैर में नहीं है, एक पैर में है, हटो, औसफ अनवर,
आशीष रॉय यस सर यस सर प्रेजेंट सर कौन है आशीष आसिफ अनवर यस सर प्रेजेंट सर आसिफ अनवर सर प्रेजेंट सर केशव प्रिंस विजयराज सिंह आसिफ अनवर का लग गया हाँ हाँ लग गया विजयराज सिंह यस सर परसों वाली क्लास छोड़ करके इससे पहले भी हम प्रेजेंट थे मे बी मार्क नहीं होगी मेरी अटेंशन ठीक है शालिन संतोष तिवारी यस सर हाँ राहुल गेजवाल आशुतोष गुप्ता निखिल रदाकर निखिल रदाकर विद्या सुंदरकर विद्या सुंदरकर अथांग अथांग कुणाल सिंह राजपूत प्रेजेंट सर निमिष शर्मा सत्यजीत पांडा रितिन को सॉरी नितिन को दोनों पैर में नितिन कुमार नहीं अब आगे हो गए तुम ये आयुष कुमार सिंह आयुष कुमार सिंह ठीक है गाइस भाई पूरा बुका रहे तुम अभी जब तो दिया ना तभी तो नडंगी चालू की खाजा की शक्ति है कल मैं देखूंगी खीर बना के लेके जाऊंगी कमर का है नाड़े का भी अम्मी को बोलने का है कैसे लात मार रहा है ये कमर के नाड़े के लिए बे अब उंगली तो टेढ़ी देगी तेरी नानी आज बोल रही थी डॉक्टर को दिलाओ उंगली टेढ़ी रखता है ये थैंक यू बेटा तुमने चप्पल दिखा दिए अच्छा वाले भी टेंशन नहीं गए अब्बा के राइट हैंड साइड ही रखी हुई है भाई रखी हुई नहीं है